हेलो प्यारे बच्चों, आज की कहानी का नाम है धोखे बाजी का अंजाम। एक दफ़ा का जिक्र है, एक घने जंगल में एक चालाक मगर भूखा भेड़िया रहता था। चरवाहे के रेवड़ की मोटी मोटी भेड़ें धूप में सुकून से चल रही थीं और कुत्ते जागते हुए उनकी निगरानी कर रहे थे। भेड़िया अक्सर ख्वाब देखता कि काश वो एक भेड़ पकड़कर खा सके, मगर चरवाहा और उसके चौकन्ने कुत्ते कभी उसे मौका न देते। भेड़िया तेज आंखों से दूर से रेवड़ को देखता और सोचता कि किस तरह वो चरवाहे को धोखा देकर मजे से खा सके बगैर पकड़े जाने के। एक धूप भरी सुबह भेड़िया आहिस्ता आहिस्ता रेवड़ के करीब आया, मौका ढूंढते हुए। वो सब्र से इंतजार करता रहा और आंखों से चरवाहे और कुत्तों की हर हरकत को देखता रहा, लेकिन जब भी वो किसी भेड़ के करीब जाने की कोशिश करता, चरवाहा या भौंकते कुत्ते फौरन उसे रोक देते। भेड़िया हल्की आवाज में गुर्राया, मायूस हुआ कि उसके सब कोशिशें नाकाम हो जा रही थी। उसने सोचा कि कामयाब होने के लिए उसे एक चालाक तरकीब लगानी पड़ेगी। भेड़िया सोचता रहा, यहाँ तक कि अचानक उसके दिमाग में एक चालाक ख्याल आया। वो जंगल के एक सुनसान कोने में दौड़ा, एक भेड़ की खाल मिली और एहतियात से अपने जिस्म पर पहन ली। अब कोई मुझे पहचान नहीं पाएगा, उसने आहिस्ता से कहा और अपनी तरकीब पर फख्र करने लगा। भेड़ की खाल ने उसके तेज दांत और नुकीले कान छुपा दिए और वो रेवड़ में घुल मिल गया, ये उम्मीद करते हुए कि चरवाहा और कुत्ते धोखा खा जाएंगे। भेड़िया भेड़ों के दरमियान चलने लगा, आहिस्ता आहिस्ता हरकत करता और चराने का ढोंग रचाता। शुरू में रेवड़ पुरसुकून नजर आ रहा था और भेड़िया जोश से भर गया। वो इस लम्हे का इंतजार करने लगा जब वो किसी भेड़ को दबोचकर भाग सके। उसकी तरकीब बिल्कुल कामयाब लग रही थी। उसने सोचा कि कोई उसे देख भी न पाएगा, मगर भेड़ें भी होशियार थीं। ठंडी हवा में उनकी नाक ने एक अजीब सी खुशबू पकड़ ली। भेड़ें इधर उधर भागने लगी और जोर जोर से मैं करने लगी। भेड़िए का भेस फेल हो गया। चरवाहा दौड़ा और भेड़ों को इकट्ठा करने लगा, उनको आवाजें देता और भागती भेड़ों को वापस बुलाता, मगर रेवड़ एक जगह ठहरता ही नहीं था और घबराकर उछलता दौड़ता रहा। भेड़िया साकित हो गया। उसे समझ आ गया कि शिकारी की खुशबू इतनी आसानी से नहीं छुपाई जा सकती, चाहे भेस कितना ही अच्छा हो। की तेज आंखें रेवड़ को गौर से देखती रही। आखिरकार उसे भेड़ों के बीच एक अजीब हरकत और भेस बदला भेड़िया दिखाई दिया। आहा, मैंने तुझे देख लिया ए छोटे मक्कार, उसने आहिस्ता से कहा। भेड़िया का दिल जोर से धड़कने लगा, मगर अब बहुत देर हो चुकी थी। चरवाहे ने उसका धोखा पकड़ लिया था और वह पहले ही सोच रहा था कि उसको किस तरह सजा दे। और मजबूती से चरवाहा भेड़िए के करीब आया। भेड़िया तड़पने और भागने की कोशिश करता रहा, मगर भेड़ की खाल उससे चिमटी रही और वो अपने ही भेस में फंस गया। उसकी तरकीब बिल्कुल उलट गई। चरवाहे ने भेड़िए को एक मजबूत रस्सी से बांध दिया ताकि वो कभी भाग न सके। जंगल जैसे सांस रोककर देख रहा था कि भेड़िया अपने धोखे के अंजाम को समझने लगा। चरवाहे ने भेड़िए को एक दरख्त से बांध दिया ताकि वो न भाग सके और न रेवड़ को नुकसान पहुंचा सके। भेड़िया गुस्से में दांत पीसने लगा, मगर कुछ कर न सका। उसकी चालाकी जो बहुत कामयाब लग रही थी, अब जाल में बदल गई थी। भेड़िया समझ गया, मगर अब बहुत देर हो गई थी कि धोखा और मक्कारी अक्सर फायदे की बजाय नुकसान ही लाते हैं। चरवाहा पीछे हटा और भेड़िए को सख्त नजर से देखते हुए बोला, अब बता, तू भेड़ है या भेड़िया? भेड़िया खामोश लटका रहा, शर्मिंदा और बेबस, जवाब न दे सका। दूसरों को धोखा देने की उसकी तरकीब बिल्कुल नाकाम हो गई थी और उसने धोखे के खतरनाक अंजाम का सख्त सबक सीखा। भेड़ें सुकून से वापस चढ़ने लगी और कुत्ते खुशी से दुम हिलाने लगे कि उनका रेवड़ महफूज है। जंगल में सुकून फैल गया क्योंकि भेड़िए की मक्कारी रोक दी गई थी। बाकी जानवर भी ध्यान से देखते रहे और भेड़िए की कहानी को धोखे और बेईमानी के खिलाफ एक सबक के तौर पर याद करने लगे। ज्यादा दिन न गुजरे थे कि भेड़िए की जिंदगी खत्म हो गई और वो हर जानवर के लिए एक सबक छोड़ गया। उसकी कोशिशें जो उसने चालाकी से फायदा पाने के लिए की थी, नुकसान ले आईं। जंगल पुरसुकून रहा और चरवाहे का रेवड़ इत्मीनान से महफूज चढ़ने लगा, क्योंकि हिफाजत, होशियारी और ईमानदारी हमेशा काम आती है।
उस दिन के बाद से जंगल के सब जानवर भेड़िए की कहानी याद रखते थे, जो धोखा देना चाहता था मगर अंजाम भुगता। ईमानदारी और एहतियात को मक्कारी पर तरजीह दी गई। प्यारे बच्चों, आज की कहानी यही ख़त्म होती है। बहुत जल्द हम एक नई और दिलचस्प कहानी के साथ वापस आएंगे। बाय बाय। प्यारे बच्चों, कैसी लगी आपको ये कहानी? ऐसी ही मज़ेदार कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। बाय बाय।